आज करेंगे डॉक्टर अंकल को डिजिटल। कुछ भी। सच्ची में डॉक्टर अंकल पहले हाथ से लिखकर पर्ची देते थे, अब कंप्यूटर से लिख कर देंगे। डिजिटल इंडिया है तो डॉक्टर अंकल को भी डिजिटल कर देते हैं। अब सारा पाठ पुर्जा को भी देख लो। H310 मदरबोर्ड, i5 का 8वां जनरेशन, 16 GB रैम, 512 GB SSD, 400 वाट का पावर सप्लाई, 24 इंच का बिना बॉर्डर वाला मॉनिटर और कीबोर्ड माउस। पहले बोर्ड, प्रोसेसर, रैम, SSD को डब्बा से निकालते हैं, फिर मदरबोर्ड में लगाकर मदरबोर्ड का सेक्शन कंप्लीट करते हैं। और जैसे तुम लोग लड़की सेट करते हो वैसे हम लोग 3 पंखा वाला कैबिनेट में सारा पार्ट को सेट कर देते हैं और केबल मैनेज भी कर देते हैं। लो अब तगड़ा पीसी भी देख लो। वैसे कंप्यूटर कैसा दिख रहा कमेंट में बताना, एक लाइक तो बनता है। गुड बाय।